व्हाट्स अप गाइस, क्या कर रहे हो? आपका स्वागत है हमारी ब्रांड न्यू वीडियो में। तो गाइस आज ये हमारे चैनल की फर्स्ट पीसी बिल्ड की वीडियो होने वाली है। अगर यार अब वीडियो में कोई कमी हो जाए फिर कोई गलती हो जाए तो माफ जरूर कर देना। तो चलो यार पीसी कंपोनेंट से अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस यार सबसे पहले जो हम इसमें CPU यूज करने वाले हैं वो होता है AMD की तरफ से Ryzen 5 1600, जो कि यार फर्स्ट जेन का प्रोसेसर है। आई नो यार ये थोड़ा आउटडेट 8500 रुपीज़ का मिल गया था यार, काफ़ी बढ़िया डील लगी मुझे, तो मैंने ये वाला पिक कर लिया। और इसके बाद हम जो इसमें मदरबोर्ड यूज़ करने वाले हैं वो आती है गीगाबाइट की तरफ से B450M DS3H। और यार ये तो काफ़ी बढ़िया है और ठीक है यार, मेरा काम बढ़िया चल जाता है। और इसमें हमको 4 रैम स्लॉट्स मिलते हैं और साथ ही SSD M.2 का भी स्लॉट मिलता है। तो यार ये मैंने पिक कर ली और ये मुझे 7300 रुपीज़ की पड़ी थी। और ठीक है यार, मेरे लिए काफ़ी बढ़िया रेंज में मिल गई थी मुझे। और यार हम इसमें जो रैम यूज़ करने वाले हैं वो अभी तो मैं सिंगल स्टिक की यूज़ कर रहा हूँ, जो कि आती है कोर्सेयर की तरफ से वेंजेंस LPX। ये यार सभी यूज़ करते हैं तो मैंने भी यही यूज़ करी और ये 3000 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड है। और इसके बाद हम जो SSD यूज़ करने वाले हैं वो आती है WD ग्रीन की तरफ से और ये M.2 SSD है और ये 240 GB की है। और साथ ही हम इसमें एक हार्ड ड्राइव यूज़ कर रहे हैं जो कि आती है 1 TB की। और इसमें हम यार अपना सारा स्टोरेज रखे करेंगे और जो भी आपके लिए वीडियो तैयार करते हैं वो हम इसमें स्टोर करते हैं। यार जो हम इसमें PSU यूज़ कर रहे हैं वो आता है कूलर मास्टर की तरफ से 550 वाट का। और यार ये काफ़ी बढ़िया है। और यार इसकी एक खास बात ये है कि ये इसकी पूरी केबल्स ब्लैक आती हैं और यार पीसी बिल्ड में काफ़ी सुंदर लगती हैं ब्लैक केबल्स। और यार इसके बाद आता है हमारे पूरे पीसी की जान, जो कि हमारा ग्राफिक कार्ड। और ये आता है MSI की तरफ से आर्मर रेडियन RX 580 और ये 8 GB वाला है। और यार ये मुझे मिल गया था सेकंड हैंड और न्यू का प्राइस इसका 18 to 20,000 था और ये मुझे पड़ गया था 11,000 रुपीज़ का। तो मैंने सोचा चलो यार 20,000 क्यों खर्च करनी है, हम 10-11,000 में ये ले लेते हैं। और यार अभी तक तो काफ़ी बढ़िया चल रहा है। और इसके बाद यार मैं आपको दिखाता हूँ कीबोर्ड। और कीबोर्ड आता है EvoFox की तरफ से और यार ये भी काफ़ी डिसेंट सा कीबोर्ड है और ये मैंने लिया था 900 रुपीज़ का। और इसके बाद यार आता है हमारा माउस और ये भी मैंने EvoFox का ही ले लिया था। मैंने चलो यार सेम हो जाएगा ब्रांड। और यार इसके बाद हमारे कंप्यूटर का मेन पार्ट आता है जो कि है कैबिनेट। और यार ये आता है एंड स्पोर्ट्स की तरफ से ICE 200TG, जो कि यार काफ़ी बजट रेंज में काफ़ी बढ़िया कैबिनेट है। और यार इसमें हमको टेम्पर्ड साइड पैनल मिलता है और यार सामने स्ट्रिप मिलती है एक RGB वाली, तो यार काफ़ी बढ़िया काम कर देता है। तो यार इसके बाद आता है हमारा मॉनिटर, जो कि आता है LG की तरफ से। और यार ये 22 इंच का मॉनिटर है जो कि 75 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है, तो यार काफ़ी बढ़िया काम कर देता है। तो चलिए यार हम पीसी बिल्ड की तरफ बढ़ते हैं। तो गाइस यार हमने अपना पीसी पूरा बिल्ड कर लिया है और यार ये तो काफ़ी बढ़िया पीसी लग रहा है यार। मेरा तो फर्स्ट पीसी है यार, मैंने काफ़ी वेट किया अपने फर्स्ट पीसी के लिए। और यार आप मुझे कमेंट्स में बताना कि आपको कैसे लगा मेरा पीसी। और यार अगर वीडियो को लाइक नहीं ना किया तो क्या करो यार, जल्दी से नीचे जाओ और वीडियो को लाइक कर दो। और यार मुझे सजेशन देना यार मुझे क्या अपने इम्प्रूव करना चाहिए। साथ ही यार आपको ऐसी वीडियोस और देखनी है, अगर देखनी है तो यार वो भी मुझे कमेंट्स में बता देना, मैं ऐसी वीडियो और डालने की कोशिश करूंगा। जल्दी से वीडियो को भी लाइक करो, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करो, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लेना
ताकि हम जब भी नई वीडियो डालें आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए, और साथ ही अपने सारे दोस्तों के साथ भी शेयर करना वीडियो को। तो यार फिर मिलते हैं आपको ऐसी किसी बढ़िया वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।